Hello everyone. Hello. Good afternoon. Good afternoon. How is everyone doing? Sab theek, sab theek, sab theek. All good with everyone? Kuch bolo yaar, kuch to bolo, kuch to bolo. All okay, everyone. Good afternoon. Good afternoon. All of us are good. Very, very good. Welcome to Business Awareness Part 8, right? दिवांशी आई एम फाइन, निकुंज वेरी गुड, ऑल गुड, वेरी गुड. चलो सब बढ़िया है. आपकी प्रिपरेशन फॉर आईपीएम कैसी चल रही है? हाउ इज योर प्रिपरेशन फॉर क्लैट? कैसी चल रही है आप लोगों की प्रिपरेशन फॉर क्लैट, आईपीएम? राइट सिम्बी, नारसिमोन जी की कैसी प्रिपरेशन चल रही है? बढ़िया चल रही है, नहीं चल रही है? हर्षिता, डीयू जेट कब होगा, कैसे होगा, क्यों होगा, ये अभी बोलना बहुत मुश्किल है. सो प्लीज वेट एंड वॉच. राइट, सो आई होप ऑल ऑफ अस आर वेल प्रिपेयर्ड फॉर नरसिम्हन जी. आई होप आप सब लोगों ने अपने मॉक टेस्ट दे दिए होंगे. ऑल ऑफ अस हैव वुड हैव गिवन अ मॉक टेस्ट, एंड आगे भी जो मॉक्स आएंगे वो भी आप देते रहिएगा, सो दैट यू आर वेल अवेयर ऑफ व्हाट आर द थिंग्स दैट आर हैपनिंग. जस्ट अ सेकंड प्लीज. Tentative dates of IP should be ideally after towards the end of July. Towards the end of July is when the IP is going to have their exam. ठीक है जी? All mocks should be available, guys. All mocks should be available, Devanshi. Yes, it's important for 2022 aspirants as well. चलिए. चलो, सो लेट्स बिगिन द क्लास. आप सब लोगों की प्रिपरेशन बढ़िया चल रही है, दैट्स गुड टू हियर. लेट्स टॉक अबाउट द फर्स्ट थॉट फॉर द डे. देयर आर नो सीक्रेट्स टू सक्सेस, इट इज अ रिजल्ट ऑफ हार्ड वर्क, प्रिपरेशन एंड लर्निंग फ्रॉम फेलियर. याद रखिएगा, अगर आप कोई भी आपको बोलता है कि आई नो द रेसिपी ऑफ सक्सेस, रेसिपी ऑफ सक्सेस इज नथिंग बट हार्ड वर्क, प्रिपरेशन and learning from failures. Failures is a very, very important ingredient for us to become successful, because once we fail at something, we'll definitely know what not to do and how to go about working towards the successful plan. So secret, there is no secret for success. It is a result of hard work, preparation and learning from running from failure. No Rohit, Narsimhan ji mein koi business news nahi aati. It is only QALR and VA in Narsimhan ji. Theek hai ji? Last 12 months ki news fingertips pe kaise karte hain? Pichle 12 mahine ke monthly compendiums kariye, questionnaire kijiye, aur jo 1st January se humne jo YouTube live session kare hain on current affairs, unko bhi attend kijiye. Aryan book is not at all good for IP. It has got some dated questions and hence should not be referred to. ठीक है जी, चलो ये हमने कर लिया. सक्सेस का रेसिपी इज हार्ड वर्क, प्रिपरेशन एंड लर्निंग फ्रॉम फेलियर. आपको भी अगर अपने एंट्रेंस एग्जाम्स को क्लियर करना है, यू ऑल्सो नीड टू बेसिकली वर्क हार्ड, प्रिपेयर वेल फॉर द एग्जाम एंड देन गिव द एग्जाम. एक एग्जाम अच्छा नहीं भी होता है तब भी इट इज फाइन. वाई? बिकॉज you are then better prepared for the next one. ठीक है, so practice match खेलने बहुत जरूरी है before you go into the final round. The other thing is that you need to figure out, you need, what you need to do with the YouTube channel is to like, share and subscribe to the channel. Like, share and subscribe to the channel. Telegram groups हमारे दो हैं, if you can see. We have two Telegram groups. One is for IPM aspirants, which is IPM at Pratham Test Prep, and one for CLAT and DAW aspirants, which is CLAT at Pratham Test Prep. दोनों को सब्सक्राइब कर लीजिएगा. यू विल हैव अ लॉट मोर मटेरियल टू वर्क फ्रॉम. इंस्टाग्राम हैंडल, यू कैन जॉइन अस ऑन इंस्टाग्राम, व्हिच इज instagram.com/pratham_testprep. इन केस यू वांट टू आस्क अस क्वेरीज ऑन कोरा, देयर इज दिस स्पेस दैट वी हैव व्हिच इज बेस्ट यूजी कॉलेजेस इन इंडिया. वी जस्ट स्टार्टेड बैच 11 फॉर द क्रैश कोर्स.
in case you have not joined the batch till now and you want to join it, the numbers that you need to call are 5 times 9 75392 or 8826444288. In case you are an 11th or 12th student who has just got into 11th or 12th and you need to join us for the full year or 2 year batches, the numbers are again the same, 5 times 9 75392 or 8826444288. In case you want to join us for the test series for CU, CET, IPM, Indore and Rohtak, CLAT, ALIT, and for TU JAT, give us a call at 9821383322. We also have an international education desk for where we prepare students for SAT and GMAT. You can definitely give us a shout on this number, 9599-80109. So that is that. In case you need help with your undergrad and postgrad international universities application, again, the number that you need to call is 9599-80109. Let's hope ki Manan, we don't have the third wave. तभी आप देख रहे हैं कि कितने एग्जाम जल्दी जल्दी करवा रही हैं यूनिवर्सिटी सो दैट दे आर वेल प्रिपेयर्ड इन टाइम. एग्जाम जो कि खत्म हो चुके हैं फॉर द स्टूडेंट्स. बीबीआईपी की कोई बुक रेफर नहीं करूंगा. अगर आपने प्रथम को अभी तक ज्वाइन नहीं किया, यू जस्ट वांट द मटेरियल, यू कैन डेफिनेटली कॉल अस ऑन दिस नंबर 9821383322 एंड यू कैन परचेज जस्ट द मटेरियल फ्रॉम आवर साइड इंक्लूडिंग द राइट. सो दैट कैन ऑल्सो हेल्प. वी विल गिव यू रेलेवेंट मटेरियल व्हिच विल हेल्प यू विद द एग्जाम. Soumya, again, $1 million question. We don't know it yet, right? So yeah, for DU JAT. BA, it could be very important from an IIM interview point of view as well, because in the interview you can be asked questions. Agar aap business news ki taraf zyada bolenge answers, you will then also show ki aap log business minded hai. Aryant ki DU JAT ke liye to koi bhi book, किसी की भी बुक रेलेवेंट नहीं होगी, बिकॉज इट्स ऑल डेटेड इंफॉर्मेशन दैट इज देयर. सैट एंड एसीटी का जनरल लेवल सेम नहीं है बेटा. एसीटी इज जनरली प्रेफर्ड बाय साइंस स्टूडेंट्स एंड एसीटी इज अ जेनरिक एग्जाम व्हिच स्टूडेंट्स फ्रॉम अक्रॉस द स्ट्रीम कैन अप्लाई. सैट इज मोर वाइडली चेक्ड, सो यू कैन डेफिनेटली गिव एसीटी अ प्रेफरेंस. ओके, सो ये हो गया. अब आज की हम पहली न्यूज से पहुंच रहे हैं ऑन मर्जर्स एंड एक्विजिशंस. That is first is बिल्कुल पूछ सकते हैं मानिक इंटरव्यू में, बिल्कुल पूछ सकते हैं बिजनेस में अगर आप मैनेजमेंट कोर्स के लिए जा रहे हैं तो डेफिनेटली. तो सबसे पहली न्यूज आज की है कि भारत पे ने लॉयल्टी प्लेटफॉर्म पे बैक इंडिया को खरीद लिया. भारत पे हैज अक्वायर्ड द लॉयल्टी पेमेंट प्लेटफॉर्म पे बैक. पे बैक वॉज एसेंशली run by the fundings of American Express and ICICI Investment Strategic Fund. In dono ne milke fund kiya tha payback ko, which has now been acquired by BharatPay. This is the first ever acquisition of BharatPay and will make Payback India a subsidiary, a wholly owned subsidiary of BharatPay. Theek hai ji, kitne mein kharida? $27 million. Theek hai ji, भारत पे की बात कर लेते हैं. भारत पे का ब्रांड एम्बेसडर कौन है, कोई बता सकता है मुझे? भारत पे का ब्रांड एम्बेसडर मनन, लेट द फॉर्म्स कम आउट. अभी कोई जल्दी नहीं है इस चीज, विल डू ओपन आउट, तब आप पूछ लीजिएगा. आर्यन अभी डीयू जेट का बहुत बाद में है. भारत पे के हैं रोहित शर्मा, रोहित शर्मा, रोहित शर्मा, राइट. फाउंडर्स हमने ऑलरेडी लिखे हैं, अश्नीर ग्रोवर, भाविक, भाविक कुलाडिया एंड शशांक नकरानी. ठीक है, अश्नीर ग्रोवर इज ऑल्सो द सीईओ ऑफ द कंपनी. अभी तक भारत पे ने अप्रोक्सीमेटली $290 million रेज कर लिए हैं. दे हैव रेज्ड अबाउट $290 million टिल नाउ. हम भारत फोन पे इज आमिर खान, भारत पे भी बात कर रहे हैं तो वो है रोहित शर्मा.
रिसेंटली ये भी हुआ है कि भारत पे ने आईसीसी के साथ टाई अप किया है फॉर ऑल इवेंट्स दैट आईसीसी इज गोना कंडक्ट टिल 2023. 2023 तक जितने भी आईसीसी के इवेंट्स होंगे, विच इंक्लूडेड द मैच यस्टरडे एज वेल, द वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप विच इंडिया लॉस्ट बिकॉज ऑफ द स्टूपिडिटी. सो इन केस ऑफ दैट ऑल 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 आईसीसी इवेंट्स विल हैव भारत पे एज ऑल्सो वन ऑफ द लीड स्पॉन्सर्स. ठीक है, इंक्लूडिंग वॉट वी सॉ यस्टरडे. ठीक है जी, तो भारत पे इज फ्रॉम दैट एंगल इम्पॉर्टेंट. नाम याद रखिएगा, अश्नीर ग्रोवर, भाविक कोलाडिया एंड शशांक शाश्वत, सॉरी शाश्वत नगरानी, शाश्वत नगरानी. कि उन्होंने पेबैक को खरीदा, ये चीज जाननी जरूरी है. पेबैक को किसने फंड किया था? अमेरिकन एक्सप्रेस एंड आईसीआईसीआई इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजिक फंड. कितने में खरीदा वो शायद इंपॉर्टेंट नहीं है. ब्रांड एम्बेसडर इंपॉर्टेंट है, फाउंडर इंपॉर्टेंट है, एंड सीईओ भी इंपॉर्टेंट है. क्लियर? लॉयल्टी प्लेटफॉर्म बेसिकली ये है कि यू बाय अ पर्टिकुलर थिंग फ्रॉम आईसीआईसीआई डेबिट कार्ड्स और क्रेडिट कार्ड्स ऑन अ पर्टिकुलर थिंग. फॉर द अमाउंट ऑफ मनी स्पेंड यू गेट सम लॉयल्टी पॉइंट्स. जैसे आपने अगर 1,000 रुपए 100 रुपए खर्चे हैं किसी प्लेटफॉर्म, तो एक आपको लॉयल्टी पॉइंट मिलेगा. व्हेन द लॉयल्टी पॉइंट्स गेट अक्यूमुलेटेड यू कैन रिडीम इट फॉर समथिंग वेयर एवर द पॉइंट्स आर एप्लीकेबल. एमेक्स का लॉयल्टी प्लेटफॉर्म इज वेरी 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 गुड. सो इट ये जनरली आपसे पहले पूछता है कि यार वुड यू लाइक टू पे फॉर अ पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन यूजिंग द मेंबरशिप पॉइंट्स. भारत पे 2018 में बना, तो आप इसे बोल सकते हैं इट्स अ स्टार्टअप व्हिच हैज नाउ बीन हेविली फंडेड. ठीक है, क्लियर? काइंड ऑफ दैट आपने थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड तरीके से बताया, मैंने आपको सिंपल तरीके से. 2018 में स्टार्ट हुई तो क्या बोलोगे? रिसेंटली स्टार्टेड ही कहेंगे ना, 3 साल हुए. कैन वी मूव अहेड गाइस? ये सब नोट डाउन कर लिया? कैन वी मूव अहेड गाइस? बिजनेस न्यूज में इज नॉट इंपॉर्टेंट फॉर एनपैट अनमोल. What do I want? What do you want me to repeat about American Express? Loyalty points ki baat kar rahe the. All right. Bharat Pay ka Salman Khan bhi tha. Yes. Correct. Chaliye. Moving on to the next question, next news for the day, which is that Lenskart has acqui-hired a delivery startup called Daily Joy. सबसे पहली चीज, एक्विहायर्ड का मतलब क्या है? एक्विहायर इज बेसिकली दैट यू बाय आउट अ कंपनी प्राइमरीली फॉर द स्किल्स एंड एक्सपर्टीज ऑफ इट्स स्टाफ रादर देन फॉर इट्स प्रोडक्ट्स और सर्विसेज. मतलब उन्होंने डेली जॉय को खरीदा जरूर है, बट नॉट फॉर द प्रोडक्ट दैट दे सोल्ड, बट फॉर द टेक एंड द पीपल क्रिएटिंग हु हैव क्रिएटेड द टेक. दैट्स हाउ दे हैव अक्वायर्ड, एक्विहायर्ड Daily Joy. Daily Joy क्या है? It was a essentials delivery app. ठीक है जी, उन्होंने इनको delivery के लिए नहीं खरीदा है, but they have acquired it for the tech and the platform that they have. ऐसा नहीं बोलेंगे, it's 100% acquired है. It is a grocery and essentials delivery startup. ठीक है. Founders of Lenskart are your Piyush Bansal, Amit Chaudhary, and Sumit Kapahi. It was founded in 2010. Current CEO is Piyush Bansal. Founder of Daily Joy is Satish Sharma.
Yes, Narendra ji, profits earned by Daily Joy will go to Lenskart for their resources. Yes, correct, Anmol. Prateek, it's not fully, it's why is it not fully acquired? I don't think so. Brand Lenskart has a brand ambassador. I doubt that they have a brand ambassador. या 2010 के बाद 11 साल को आप स्टार्टअप नहीं कह सकते निखिल। अभी तक लेंस कार्ट ने 550 मिलियन डॉलर्स अभी तक रेज कर चुके हैं। दे रेज 550 मिलियन रुपीस, रुपीस नहीं डॉलर, सॉरी माय बैड, डॉलर्स। ठीक है, इज इट ऑल क्लियर? ठीक है जी, इज दिस क्लियर? आप लोगों ने एक्वी हायर का मतलब समझ लिया? एक्वी हायर इज अ बायर ऑफ अ कंपनी, नॉट फॉर द प्रोडक्ट्स ऑफ द सर्विसेज दैट दे सेल, बट फॉर द एक्सपर्टीज ऑफ इट्स स्टाफ। आई थिंक टाइटन आई प्लस आदित्य। Is this clear for everyone? Is this clear to everyone? Yes or no? Guys, is this clear? आगे बढ़ सकते हैं गाइस। थर्ड पॉइंट, अच्छा जी, नोट कर लीजिए नरेंद्र जी, दिव्यांश जी आप भी नोट कर लीजिए। दिव्यांश जी एंड नरेंद्र, कैन आई मूव अहेड नाउ? सुमन, आईपीयू फॉर बीबीए इज अ रीजनेबली डिसेंट यूनिवर्सिटी, बट द टॉप 5 कॉलेजेस होंगे। एक्वी हायर का मतलब ये है कि एक कंपनी दूसरी कंपनी को अक्वायर करती है, नॉट फॉर द प्रोडक्ट्स दैट इट सेल्स। मतलब लेंस कार्ड ने डेली जॉय को अक्वायर किया नॉट बिकॉज इट वाज अ ग्रोसरी और एसेंशियल प्रोडक्ट सप्लायर और एसेंशियल प्रोडक्ट डिलीवरी स्टार्टअप, राइट? दे अक्वायर्ड द कंपनी फॉर द टेक एंड द स्किल्स एंड द एक्सपर्टीज ऑफ इट्स स्टाफ। मतलब उन्होंने टेक अच्छा बनाया होगा डिलीवरी जॉय का, डेली जॉय का, जिसकी वजह से उस कंपनी के लोगों को हायर करने के लिए उनके हैड टू बाय आउट द कंपनी। निर्मा इज आल्सो डिसेंट गाइस। दिवांशी हो गया? आई वुड नॉट कॉल इट दैट, आई वुड नॉट कॉल इट दैट। बेटा मैं बता चुका हूं, गौरव बता चुका हूं आपको एक्चुअली हायर क्या हुआ। अपॉइंटमेंट से पहुंच रहे हैं। पहली अपॉइंटमेंट है कि गुंजन शाह हैज बीन अपॉइंटेड एज द सीईओ ऑफ बाटा इन इंडिया। ठीक है, बाटा इंडिया के सीईओ हैं गुंजन शाह। ये पहले थे चीफ कमर्शियल ऑफिसर ऑफ ब्रिटानिया। ठीक है, शाह ऑब्वियसली हैज रिप्लेस संदीप कटारे बिकॉज ही हैज बीन एलिवेटेड एज द ग्लोबल सीईओ ऑफ बाटा। सो उनको जब ग्लोबल सीईओ की पोजीशन दी गई संदीप कटारिया को, सो पोजीशन इन इंडिया गॉट वेकेंट एंड दे एंड बाटा इंडियाज न्यू सीईओ इज मिस्टर गुंजन शाह। करेक्ट, यस मुनीरा, बी इज इंपॉर्टेंट फ्रॉम जामिया। अंश, यस, संदीप कटारिया इज द ग्लोबल सीईओ। अगर आप लोगों ने, गाइस लेट्स फोकस ऑन कंटेंट, पर आइडली यू शुड बी डूइंग अ फाइनेंस बेस्ड कोर्स इफ यू आर रियली इंटरेस्टेड इन स्टॉक।
पास सीईओ याद रखने की जरूरत नहीं है। चलिए आगे बढ़ सकते हैं। कैन वी मूव अहेड गाइस? देखो बेटा सुमन, CUCET होगा ये तो पक्की बात है, बट उसमें DU होगा या नहीं होगा वो क्वेश्चन। मानिक सही बोल रहे हो। संदीप कटारिया इज नाउ द ग्लोबल सीईओ ऑफ बाटा। फाउंडर ऑफ बाटा वॉज थॉमस बाटा। 1874 की कंपनी है। हेडक्वार्टर्स इज लॉसेन इन स्विट्जरलैंड एंड ग्लोबल सीईओ संदीप कटारिया। चेकोस्लोवाकियन कंट्री थी जब दोनों कंट्रीज इकट्ठी थी, चेकोस्लोवाकिया। मेरे लगने से कुछ नहीं होता चिराग, डीयू के लगने लगने से होता है। यस निहारिका, दैट इज करेक्ट। देखो CUCET इज गोइंग टू बी मोर क्वांट LR एंड VA विद बेसिक मैथ्स कमिंग इन। DUJAT will be quant LR VA GA business awareness where the math component will be of 11th and 12th also and is much more difficult than CUCET. I can't comment on the new evaluation method, Suman. Bata India ke CEO hain Gunjan Shah, Sandeep Kataria is global CEO. Bunny, it is fine. Jamia is an okay university. Can we move ahead, guys? Right. The fourth news is that Tata Steel's T.V. Narendran has taken over as the CII president. He's also the CEO of Tata Steel. इससे पहले उदय कोटक थे, ठीक है, और इनके बाद शायद संजीव मेहता आएंगे। नवनीत, दे आर टोटल ऑफ 7 न्यूज टुडे। आपने ये नोट डाउन कर लिया है? नोट डाउन कर लिया। एक चीज और नोट कर लीजिएगा, डायरेक्टर जनरल ऑफ CII। दिस इज नॉट अ पोस्ट दैट चेंजेस एवरी ईयर। नरेंद्र जी, टीवी नरेंद्र इज द सीईओ ऑफ टाटा स्टील, चेयरमैन ऑफ टाटा स्टील इज एन चंद्रशेखर। डायरेक्टर जनरल ऑफ CII इज चंद्रजीत बैनर्जी। ठीक है, आकांक्षा फोकस ऑन द क्लास फर्स्ट। दिस इज अ फोरम राइट, सो डजंट मैटर दैट
इससे कोई आपको ऑर्डर नहीं मिल जाते. इट इज जस्ट एन ऑनरी पोजीशन ऑफ क्रिएटिंग अ फोरम वेयर यू इंटरैक्ट विद द गवर्नमेंट ऑन द बिहाफ ऑफ द इंडस्ट्री. क्या रिपीट करना दिवांशी? द डायरेक्टर जनरल ऑफ CII इज चंद्रजीत बनर्जी. जैसे प्रेसिडेंट जो है वो हर साल एक एक टर्म के बाद चेंज करते हैं. डायरेक्टर जनरल इज अ फुल टाइम जॉब एंड द पर्सन डजंट चेंज अनलेस द पर्सन रिजाइंस और एनीथिंग. CII इज लाइक अ फोरम बिटवीन द इंडस्ट्री एंड द गवर्नमेंट. सो अगर एक इंडस्ट्री को कोई चीज चाहिए, अपने लिए कोई ईसॉप चाहिए, कोई कोई सब्सिडी रिलीज करवानी है, सो दीज काइंड ऑफ फोरम्स लाइक CII, फिक्की, एसोचैम, ये सारे फोरम्स के थ्रू द पीपल इंटरैक्ट विद द गवर्नमेंट एंड पुट अक्रॉस देयर पॉइंट एज टू व्हाई दे नीड अ पर्टिकुलर स्टिमुलस और व्हाई डू दे नीड अ सब्सिडी एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. CII का फुल फॉर्म इज कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री. Confederation of Indian Industry. It's a forum. Forum between the industry and the government. Last president was Uday Kotak. He is going to continue to be a... it's not a full-time job. It's a non-rate job. आपको ये सारी चीजें इसलिए भी सुनने को मिलती है क्योंकि ये जो ऑनरी पोजीशंस हैं, दे आर गिवन ऑफ पीपल ऑफ हु आर वेरी वेरी हाई इन इन देयर रिस्पेक्टिव कंपनीज. ठीक है, यस करेक्ट अदिति. डीयूजेट अगस्त में, अगस्त या जुलाई एंड में होने की उम्मीद होगी. सिंबायसिस 10th जुलाई आदित्य. So president is a bigger position. Director general runs the overall forum on a day-to-day basis. हो तो रही है बेटा. Analyzing mocks of IPM, IP mat हो रही है आपके schedule में दला हुआ. Bombay, headquarters of CII should be Bombay. ऑर्डरी पोजीशन है यार, अप्रूवल के लिए कुछ तो चाहिए होगा, किसी का तो ठप्पा चाहिए होगा. नो जतिन, द ड्यू फॉर्म्स आर नॉट आउट. किसकी बात कर रहे हो नमन? फ्रॉम 2020 टू 2021 वो जाना चाहिए गौरव. बाकी ड्यू बताएगा बेटा. Could be August end also. Yeah, kind of that. And obviously, Director General basic running karta hai, suggestion dete hai, and he then interacts with the government or gets the memberships increased. It's good to have that kind of person on the as the president. Where do I, weekly CA and business events? Aap YouTube channel pe hamari place playlist dekh lijiye. Dono ki hai, weekly current affairs and business awareness class. Absolutely, Devanshi, it is very important for mass comm. Bharati Vidyapeeth, okay type. Karthik, can I move ahead? I think it's personal reason that he's going to be stepping down. He will continue as a consultant to the company till the end of the fiscal year. On the batch check. Okay. Right. The next news for the day is the fifth news. This is the fifth news, which is Satoshi Uchida has been appointed as the Suzuki Motorcycles India
सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया न्यू हेड, सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया के नए हेड हैं सतोशी उचिदा। He has replaced Koichiro Hirao as the company head for Suzuki Motorcycle Company India. हेडक्वार्टर्स जो है सुजुकी का वो जापान में है। फाउंडेड इन 1909, फाउंडर थे मिचियो सुजुकी। करंट चेयरमैन इज ओसामा ओसामू सुजुकी। वाइस चेयरमैन है योशितो हारायामा। एंड द करंट प्रेसिडेंट हु इज गोइंग टू रिप्लेस ओसामा सुजुकी इज तोशिहिरो सुजुकी। ये करंट प्रेसिडेंट है, ही विल टेक ओवर एज द चेयरमैन ऑल्सो बाय एंड ऑफ जून। ठीक, जब मॉक का एनालिसिस हो रहा है आप उसको पूछ लीजिएगा आदित्य। नो, यू विल हैव टू कंटिन्यू रीडिंग द बुक एज वेल। ओसामू, या ओसामू, ओसामू सुजुकी। योशितो हारायामा इज द वाइस चेयरमैन, वाइस चेयरमैन। वाइस चेयरमैन श्योर आनंद, आप हमारा टेस्ट सीरीज ले सकते हैं बाद में। ठीक है, कैन वी मूव अहेड गाइस? फाउंडर चेयरमैन एंड तोशी हीरो सुजुकी का नाम याद रखना बहुत जरूरी है। थैंक यू नरेंद्र जी। मूविंग ऑन, प्रेसिडेंट इज लाइक द मैनेजिंग डायरेक्टर एंड चेयरमैन इज चेयरमैन ऑफ द बोर्ड। अदर बिजनेस न्यूज इज दैट LIC has hiked its stake in Union Bank of India to over 5%. तो पहले इनके पास 3.09% था, उन्होंने 2% एडिशनली खरीदा, ठीक है, और अब 5.06% स्टेक हो गया है ऑफ यूनियन बैंक इन LI ऑफ LIC इन यूनियन बैंक। ठीक है, फाउंडर ऑफ LIC इज ऑब्वियसली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, राइट? इट वाज फाउंडेड इन द ईयर 1956 एंड हेडक्वार्टर्स इन मुंबई। चेयरमैन ऑफ LIC इज एम आर कुमार। अब आप लोगों को मुझे ये बताना है, हु आर द MDs ऑफ LIC, हु आर द MDs ऑफ LIC? बहुत बढ़िया, सिद्धार्थ मोहंती, राजकुमार, विपिन आनंद। वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। अच्छा, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के अंदर दो बैंक्स मर्ज करे गए थे, वन वाज आंध्रा बैंक एंड सेकंड वाज कॉरपोरेशन बैंक। और दीज हैव बीन मर्ज इनटू यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। चेयरमैन ऑफ LIC इज एम आर कुमार। ये एंड ऑफ मार्च 2020 तक रहेंगे, इनको भी थोड़ा सा एक्सटेंशन अभी मिला है।
अगर बना लोगे आनंद तो अच्छा रहेगा। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के एमडी एंड डायरेक्टर एंड सी मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ राज किरण राय जी। राज किरण राय जी आनंद, आई वुड प्रेफर इफ यू मेक नोट्स, बार बार वीडियो चला के थोड़ी देखते रहोगे। चलिए आगे बढ़ रहे हैं। सेवेंथ न्यूज ऑफ द डे इज वॉलमार्ट हैज रिटेन्ड द टॉप स्पॉट इन यूरो मॉनिटर्स रिटेल रैंकिंग। यूरो मॉनिटर इंटरनेशनल इंडिया रिटेल बैंकिंग के अंदर सबसे ऊपर फ्लिपकार्ट के थ्रू वॉलमार्ट इज नंबर वन, एमेजॉन इज प्लेस नंबर टू। ठीक है, यूरो मॉनिटर की जो एनुअल रैंकिंग होती है बेस्ड ऑन द वैल्यू ऑफ गुड्स सोल्ड बाय इंडियन रिटेलर्स अक्रॉस सेगमेंट लाइक ग्रोसरी अपैरल lifestyle and pharmacy from January to December. Yes. Absolutely, Weber. You can call us on these numbers if in case you want to join the flat batch for 22, 5 times 975392 or 8826442888. Tino Bank ke MD aur CEO wahi hain ji. राज किरण ऑल डन। All done, guys. All done. All done, guys. Absolutely, Doug McMillan is the CEO. Euromonitors are rankings where they rank people as per the value of goods sold, which are across grocery, apparel, lifestyle, and pharmacy, and for a calendar year. इस स्लाइड के इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यूरोप मॉनिटर इंटरनेशनल रिटेल रैंकिंग में वॉलमार्ट नंबर टू वन पे है, एमेजॉन नंबर टू पे है। यूरो मॉनिटर रैंकिंग्स क्या होती है वो भी इंपॉर्टेंट। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल सही बोल रहे हो चिराग। यार ये क्वेश्चन जो है आप अपनी कॉन्स्टिट्यूशन की फैकल्टी से पूछिए। आइडली इट्स अबाउट द एरिया इन द कॉन्स्टिट्यूशन इन द ऑफ दिस रीजन और द रेलेवेंस। जैसे दिल्ली का रेलेवेंसी इज इज द कैपिटल ऑफ द कंट्री। करेक्ट अनमोल, लास्ट न्यूज। एक तो निहारिका सारी बिजनेस अवेयरनेस की क्लासेस अटेंड कीजिए, हमारे जो हम सेशंस ले रहे हैं अभी आपके लिए उनका उनको ढंग से देखिए।
ये सारी चीजें नहीं हो सकती हैं, क्योंकि जब पब्लिक प्रिंटिंग में जाती हैं बुक्स, उसके बाद भी काफी चीजें होती हैं विच वी डू इन आवर क्लासेस और इन द लाइव सेशन। नरेंद्र जी यार वो इवैल्यूएट हमें थोड़ी बताएंगे कैसे करते हैं। एसेंशियली एनी इंटरव्यू दैट यू टॉक अबाउट आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स, आपके क्लैरिटी, ऑन ऑफ व्हाई यू नीड टू डू अ कोर्स, करंट अफेयर्स के ऊपर भी क्वेश्चन आते हैं, इन तीन चीजों के ऊपर ही बेसिकली आपको जज किया जाता है। अनमोल, मेंटरशिप प्रोग्राम ऑफ प्रथम इज दैट अगर आप क्रैश कोर्स के स्टूडेंट हैं, इफ यू गिवन 10 मार्क्स प्लस, यू कैन रिक्वेस्ट मेंटरशिप कि भैया आप देखिए विद अ टीचर, वेयर यू कैन आस्क देम टू सी हाउ दे आर परफॉर्मिंग, हाउ यू गाइस आर परफॉर्मिंग एंड सजेस्ट स्ट्रेटजीज टू इंप्रूव योर स्कोर। दिस इज ऑल्सो वैलिड फॉर द 1 year स्टूडेंट इज वेल, जिसमें आपको मॉक्स देने की जरूरत नहीं, बट ऑल 1 year स्टूडेंट्स गेट अ पर्सनलाइज्ड मेंटरशिप विद द फैकल्टी। ठीक है जी, कोई भी इंटरव्यू आपको तीन चीजों पे, चार चीजों से भी चेक करेगी, सब्जेक्ट नॉलेज, 12th की सब्जेक्ट नॉलेज, करंट अफेयर्स, कम्युनिकेशन स्किल्स एंड क्लैरिटी ऑफ थॉट। सपोजिंग अगर मैनेजमेंट के लिए जा रहे हैं तो मैनेजमेंट क्यों कर रहे हैं। आई थिंक 5 to 7 है नमन एंड प्रतीक। राशि, नो मनी नो मोर म्यूज फॉर द डे। क्लियर, क्लैरिटी डन, इज इट डन गाइज? कोई भी उठा लीजिए, ऋषिबा, आप टाइम्स ऑफ इंडिया उठा सकते हैं, हिंदुस्तान टाइम्स उठा सकते हैं। अगर आपको थोड़ा ज्यादा पढ़ना है बिजनेस रिलेटेड न्यूज, तो आप बिजनेस स्टैंडर्ड पढ़ सकते हैं, बट एसेंशियली आप इन दोनों पे भी अगर अटके रहेंगे देन ऑल्सो इट इज फाइन। यस ऑब्वियसली अगर यूट्यूब पे है तो बेटा सारी चीजें रिकॉर्ड हो रही हैं, दे आर ऑटोमेटिकली एडेड टू आवर यूट्यूब पेज। यस साक्षी, दैट्स करेक्ट। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे ऑन सैटरडे विद अनदर निकिता, आप 5 times 9 7 5 3 9 2 पर भी फोन कर लीजिएगा, यू विल गेट अ कॉल बैक ऑन दैट। यस आकांक्षा, शुड बी इनफ, बट स्काई इज द लिमिट। पेपर पढ़िए, क्लास अटेंड कीजिए, यूट्यूब लाइव सेशन देखिए, शुड बी फाइन। थैंक यू नमन, ऑल द बेस्ट गाइज, थैंक यू थैंक यू थैंक यू। निकिता, आपको अगर अभी तक मेंटरशिप की कॉल नहीं आई तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे आपको सैटरडे को एट 1 PM टू विद अनदर बिजनेस न्यूज सेक्शन। ऑलराइट, थैंक यू गाइस, थैंक यू वेरी मच, प्रिपेयर वेल, बाय बाय बाय।